दुनिया का एकमात्र पक्षी जो डायनासोर जैसा दिखता है और आज भी जिंदा है। इसका नाम है शूबिल स्टॉर्क और इसे देखकर पहली बार हर कोई एक पल के लिए रुक जाता है। ये घंटों बिना हिले एक ही जगह खड़ा रहता है, बिल्कुल एक पत्थर की तरह। इसकी चोंच इतनी मजबूत और तेज है कि एक ही बार में मगरमच्छ के बच्चे को दबोच लेता है। इंसान को देखकर ये बिल्कुल नहीं डरता, सीधा आंखों में देखता रहता है, जैसे पूछ रहा हो कि तुम यहाँ क्यों आए। और जब यह अपनी चोंच खटखटाता है तो आवाज बिल्कुल मशीन गन जैसी निकलती है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो और कमेंट में बताओ कैसा लगा।